नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम खांसी, जुकाम और सर्दी से बचाव के लिए अदरक की बर्फ़ी बनाएंगे, जिसके लिए हमने 150 ग्राम अदरक ले लिया है। उसको हमने अच्छी तरह से साफ़ कर छील लिया है। इसके छिलकों को भी हम चाय में यूज कर सकते हैं। अब हमने इसको बारीक बारीक पीस में काटा है। बारीक पीस में काट कर हम इसको मिक्सी जार में डाल लेंगे और ऊपर से हम इसमें 200 ग्राम चीनी डालेंगे। इस तरह से हमने अदरक को बारीक काट कर मिक्सी जार में डाल लिया है और फिर हम इसमें 200 ग्राम चीनी डालेंगे। आप इसमें गुड़ का भी यूज कर सकते हैं। गुड़ के चाशनी बनाई जाती है। चीनी इसी में डालकर हम पीस लेंगे। हम इनमें सिर्फ 3 चीज़ का यूज करेंगे: अदरक, चीनी और काली मिर्च। अब हम इसको पीसेंगे और इसका अच्छा सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। हमने अदरक को पीस लिया है। इस तरह से अदरक को हमने अच्छी तरह से पीसकर उसका पेस्ट बना लिया है। इसमें हमने पानी नहीं डाला है। अब हम गैस जलाकर एक कढ़ाई गैस पर रखेंगे। उसमें 1 चम्मच घी डालेंगे। घी गर्म हो जाने पर हम उसमें ये अदरक का पेस्ट डाल देंगे और उसको अच्छी तरह से हम भून लेंगे। कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें अदरक और चीनी का पेस्ट डालेंगे। सब पेस्ट को हमने इसमें डाल लिया है। अब हम इसे कलछी की हेल्प से चलाएंगे। चीनी डालने से इसमें पानी हो गया है। अब हम इस पानी को सुखाएंगे, जिससे बर्फ़ी जमाने में आसानी होगी। गैस को हम मीडियम ही रखेंगे। इस तरह से जलाते हुए हम इसके पानी को सुखा लेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच या 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल लें। इसमें हम काला नमक और इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे 3 ही चीज़ों से बनाऊंगी। मैंने इसमें अदरक, चीनी और काली मिर्च डाली है। अगर आपको मेरी ये अदरक की बर्फ़ी पसंद आए तो आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। हम इसको चलाते हुए इसके पानी को सुखा लेंगे। इसी तरह से हम जब तक इसको चलाएंगे तब तक ये पूरा कढ़ाई छोड़ने लग जाए। अदरक खांसी, जुखाम और कफ में काम आता है। ये हमारे पेट के लिए भी अच्छा होता है। इससे पुरानी खांसी भी ठीक हो जाती है। हमको इसका रोज़ सेवन करना चाहिए। अदरक हमारे लिए बहुत ही लाभकारी है। अब हम इसको इस तरह से चलाते हुए इसका पूरा पानी सुखा लेंगे। अब इसका पानी सूख गया है। अब ये कढ़ाई भी छोड़ने लगा है। अब हम एक थाली लेंगे और उसमें घी लगा लेंगे। बर्फ़ी जमाने के लिए हम उसमें थोड़ा सा घी लगाएंगे। इसको इस तरह से चलाते रहें। अब हमने एक थाली ले ली है और उसमें घी लगा लिया है। घी लगाकर हम इसको एक तरफ रख देंगे और गैस पर जो कढ़ाई रखी है उसको चलाएंगे और फिर हम गैस को बंद कर देंगे। इस तरह से चलाकर हम गैस को बंद कर देंगे। अब ये तैयार हो चुका है। इसको हम थाली में फैलाएंगे। इसकी हम छोटी छोटी गोलियां भी बना सकते हैं और बर्फ़ी भी बना सकते हैं। इस तरह से पूरी तरह से तैयार हो गया है। पानी बिल्कुल सूख गया है। अब हम इसको प्लेट में फैलाएंगे। गैस को हमने बंद कर दिया है। थोड़ी देर इसको चलाकर ठंडा होने पर हम इसको थाली में फैला देंगे।
इसको हम अब थाली में निकाल लेंगे। इस तरह से हमने इसको जिस थाली में घी लगाया था उसमें निकाल लिया है। इसको निकालकर हम अच्छी तरह से इसको फैलाएंगे और एक बराबर कर लेंगे। इस तरह से फैलाते हुए हम इसको बराबर करेंगे। 1 चम्मच में हम घी लगाकर उससे इसको प्लेन कर लेंगे। हम इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये पूरी सर्दी भर हमारे काम आएगा। इस तरह से स्पून की हेल्प से हम इसको एक बराबर कर लेंगे। चम्मच में थोड़ा सा घी लगा लें जिससे चम्मच इस पर चिपके ना। इस तरह से हमने फैलाकर इसको अच्छी तरह से प्लेन कर लिया है। अब हम एक चाकू की हेल्प से इसको काट लेंगे। इस तरह से हम छोटे छोटे पीस में इसको काटेंगे। हम इसकी छोटी छोटी गोलियां बनाकर उनको चीनी में लपेटकर कैंडी का रूप दे देंगे। ये दोनों तरह से बनाया जा सकता है। शाम को हम सोते समय इसका एक पीस खा लें तो हमें खांसी और जुखाम में आराम मिलेगा। दूसरी तरफ से भी हम इस तरह से काटेंगे। आप किसी भी आकार में छोटा बड़ा इसको काट सकते हैं। इस तरह से हमने इसको काट कर तैयार कर लिया है। अब हम एक दूसरी प्लेट लेंगे और उसमें इसको निकाल लेंगे। इस तरह से हमने इसके छोटे छोटे पीस करके दूसरी प्लेट में हम इसको निकाल कर रख लेंगे। बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई है। हमने इसको छोटे छोटे पीसों में काट लिया है। अदरक की बर्फ़ी हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है। ठंडा हो जाने पर हम इसे किसी डिब्बे में भरकर रख लेंगे। सभी को हमने प्लेट में निकाला है। अब हम इसकी आपको एक गोली भी बनाकर दिखाते हैं, या बर्फ़ी बना ले या आप इसकी गोल गोल करके छोटी छोटी गोलियां भी बना सकते हैं। इस तरह से सब बनकर तैयार हो गई है। अब हम इससे आपको बर्फ़ी से बचे हुए टुकड़ों से इसकी गोली बनाकर भी दिखा देते हैं। इस तरह से हम छोटी छोटी गोलियां बना लेंगे। आप एक बार इसको बनाकर ज़रूर देखें। ये सर्दियों में बहुत ही लाभकारी होती है। इस तरह से सभी बनकर तैयार हो गई हैं। हमने अदरक की बर्फ़ी बनाकर तैयार कर ली है। हम इसको 3-4 महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। हमने इसमें पानी नहीं डाला है, इसीलिए